सेक्रेटरी बरए खारजा माइक पॉम्पियो ने कहा है कि अमरीका ने पाकिस्तान और चीन को आठ दीगर ममालिक में शामिल किया है जो मजहबी आज़ादी की खिलाफोरजी पर खास तशवीश का शिकार हैं मिस्टर पॉम्पियो ने पीर के रोज एक बयान में कहा म्यांमार एरिट्रिया ईरान नाइजीरिया शुमाली कोरिया सऊदी अरब तजाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान को मजहबी आज़ादी की मुंजिम जारी मतशद खिलाफ रजियों में मलूस होने या बर्दाश्त करने की फहरिस्त में शामिल किया गया है पॉम्पियो ने कहा कि आज़ादी एक गैर मनकूल हक है और जिसकी बुनियाद पर आज़ाद माशरे तामीर और फरो पजीर हैं उन्होंने कहा आज अमरीका जिसकी बुनियाद मजहबी जुल्मों सितम से भागने वालों के जरिए रखी गई थी ने एक बार फिर उन लोगों के दफा के लिए कार्रवाई की जो महज इस जरूरी आज़ादी को इस्तेमाल करना चाहते हैं अमरीका ने अलबाब अलकायदा बोको हराम हयात शाम, हूथियो आई एस आई एस दाश व मगरबी अफ्रीका जमायत नसरुसमानलमुसम और तालिबान को खास तौर पर तश्वीशनाक तनजीमों के तौर पर भी नामज़द किया